फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास पेशेंट है जिसका पेरिफॉर्मस मसल में पेन है। पेरिफॉर्मस मसल में पेन हो रहा है 2-3 दिन से, एक्यूट कंडीशन में। तो आज हम उनका कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे। हार्ड वर्क होने की वजह से, गलत पोस्चर की वजह से पेरिफॉर्मस मसल स्टिफ है और ये दोनों साइड में पेन है, बाइलेटरल दोनों साइड पेन है। तो आज उनका एडजस्टमेंट करेंगे हम। सांस लो।